तो दोस्तों, आज जब मैं अपनी बोलेरो कैंपर में ऑफ रोडिंग के लिए जा रहा था तो अचानक रास्ते में गाड़ी बंद हो जाती है और काफी देर ट्राई करने पर भी स्टार्ट नहीं होती। तो मैं अपनी गाड़ी को जग्गू मैकेनिक के गैराज में ले आता हूँ, पर मुझे जग्गू तो नहीं मिलता, पर उसका चेला मिल जाता है। मैं उसे बोलता हूँ कि छोटू देखना अपने गाड़ी में क्या प्रॉब्लम है। तो वे गाड़ी को थोड़ी देर देखने के बाद बोलता है कि ओह शिट यार। इसमें तो मुझे समझ में ही नहीं आ रही है क्या प्रॉब्लम है।